नमस्कार, मैं जहांगीर आलम, आप देख रहे हैं गोल्ड फिल्म मिरर, हर पल आपके साथ। जानी है आज की छोटो गुरु एटो प्रस्मित अभी हमार तृणमूल कांग्रेस कार्यालय ते ढाका हुई है। प्रस्मित मेन उद्देश्य यही है जो कल के पांडेश्वर विधानसभा थे भारतवर्ष से होम मिनिस्टर अमित शाह जी आसे चिलो বিজেপি ক্যান্ডিডেট প্রচার করা হবে। আর প্রচারের সময় কিছু বক্তব্য এই রকম রাখিয়েছে যা প্রতিবাদ আমি করতে চাই আজকে এই প্রেস মিটে। যে লোক আজকে তৃণমূল কংগ্রেসকে বদনাম করতে চায়, আমি কাজ করে বলছি অমিত শাহ নামে, অমিত শাহ কে? প্রথম ছিল গুজরাতে একটু স্টেট মন্ত্রী ছিল, পরে ক্যাবিনেট মন্ত্রী হয়েছে বিজেপি গভর্নমেন্টে। তো ও সময় চিফ মিনিস্টার ছিল নরেন্দ্র মোদীজি, যার ক্যাবিনেটে হোম মিনিস্টার ছিল হরেন পান্ডিয়া, যার মার্ডার কেসে অমিত শাহকে জেল যেতে হয়েছে। ভারতবর্ষে প্রত্যেক নাগরিক জানে যাকে জেল থেকে বাহার করেছিল, যে সময় গুজরাট হাইকোর্টে জজ ছিল, যাকে পরে একটু সারপ্রাইজ দিয়েছে ভারতবর্ষের গভর্নমেন্ট, কেন্দ্রীয় গভর্নমেন্ট, যাকে সুপ্রিম কোর্টে জজ করে লিখে আসেছে। যে মার্ডার কেসে আসামি আসছেন পশ্চিম বেঙ্গালে, আর পশ্চিম বেঙ্গালে ধরতিতে দাঁড়িয়ে কোল মাফিয়া, কয়লা বালি মাফিয়া আর কি গাই মাফিয়া, যার মাফিয়া নাম লিখছে তো ভালো লাগছে না। এই নিজে একটা মাফিয়া আছে, নিজে একটা মাফিয়া সর্দার আছে অমিত শাহ। অমিত শাহ থেকে বড় মাফিয়া আজ ভারতবর্ষে কোই স্টেটে নেই, কোই কেন্দ্রীয় গভর্নমেন্টে বলতে আমি আজ পর্যন্ত দেখি নেই এরকম একটা মাফিয়া। আর এই মাফিয়া পশ্চিম বেঙ্গালে ঢুকে পশ্চিম বেঙ্গালের সরকারের বিরুদ্ধে আঙুল তুলছে, আর স্টেজে দাঁড়িয়ে কি বলেছে, এক কথা বলেছিল, দিদি নবরত্ন মে এক তে জিদম্বর। অমিত শাহ বাচ্চা আছে, কিছু জানি না, বেঙ্গালের ব্যাপারে কিছু জানি না, ইলেকশনের সময় 10-20 বার আসছে, ইচ্ছে কিছু জানি না। মমতা মমতাদি নবরত্ন মতে ছিল জিতেন্দার, প্রচুর দূরে ছিল, একটু মামুলি একটু ওয়ার্কারের জায়গাতে ছিল, পার্টিতে দায়িত্ব দিয়েছে বলে কি ও নবরত্ন হয়ে গেছে, বিজেপিতে চলে গেছে বলে নবরত্ন হয়ে গেছে? কি কারণে বিজেপিতে পড়ে গেছিল? তৃণমূল থেকে সুবিধা লেওয়ার পরে পরে দেখছে আমি কেসে ফসে যাবে, আমাকে বাঁচার দরকার, আমার টাকা বাঁচাবার দরকার, এই জন্য জেল যাওয়ার বাঁচার জন্য ও বিজেপিতে জয়েন করেছে, যাকে বিজেপি মালা পেনিয়ে যাকে পার্টিতে ওয়েলকাম করেছে। আজকে কয়লা মাফিয়া বিরুদ্ধে বলছে, যে কয়লা মাফিয়া প্রচারে আসেছিল পান্ডেশ্বরে, যে স্টেজে দাঁড়িয়ে যার হাত তুলেছিল ও নিজে কয়লা মাফিয়া, যার কার্যকালে কয়লা ইয়া সবচেয়ে বেশি চলেছে। এই কয়লা মাফিয়া সঙ্গে জিজ্ঞেস করুন, যে যে আজ আরেস্টে আছে যাকে জিজ্ঞেস করুন, ই যার মতে এই পার্টনার ছিল কি না, যার পার্টনার ছিল কি না। আজকে লম্বা লম্বা ডায়লগ বলছে, আর একটা মাফিয়া কো টিকিট দিয়েছে, কয়লা মাফিয়া আর লোহা মাফিয়া আসানসোলে টিকিট দিয়েছে। এই বিজেপি পার্টি প্রত্যেক ক্যান্ডিডেটের মধ্যে আপনি দেখবে পার্সেন্টেজ ক্যান্ডিডেট আপনার মাফিয়া মতে আছে, কই কয়লার মাফিয়া আছে, কই লোহার মাফিয়া আছে, কই জমিন মাফিয়া আছে, কই দালাল আছে, কই রেপ কেসে আসামি আছে, আপনার জেলার মধ্যে রেপ কেসে আসামি আছে বিজেপি ক্যান্ডিডেট। তো বিজেপি কাকে ডিগ্রি দিয়েছে? তৃণমূলে একটা লোককে বিজেপি দেখিয়ে দিন একটা মাফিয়া কো ডিগ্রি দিয়েছে, তৃণমূল কংগ্রেস মামদা দিয়ে একটা মাফিয়া কে ডিগ্রি দিয়েছে, ই অমিত শাহ একটুকু দেখিয়ে দিন, যা কিছু জানি না, যার হাত ধরে ধুলছে, যাকে ওট দিতে বলছেন, ও কি মাফিয়া আছে,
কি ছিল জানে ও কিছু জানে না পাবলিকে বোকা বানাতে চেষ্টা করছে ফাউন্ডেশনের মানুষ যাকে জবাব দেবে দু তারিখ পরে ও জানে যাবে আপনি কাকে কাকে ডিগ্রি দিয়েছেন দেখুন আপনার হিস্ট্রি আজ কয়লা মাফিয়া লোহা মাফিয়া বালি মাফিয়া গাই মাফিয়া কি কি বলছেন আপনি পাশে বেঙ্গালে ধরতে দাঁড়িয়ে আপনি আপনার পার্টিতে যে যে বিজেপিতে ক্যান্ডিডেট করেছে যার ইতিহাস আপনি দেখুন শুভন্দু অধিকারী মাফিয়া নেই ডেকেত নেই কত ডেকেতি করে চলে গেছে আজকে ও 800-900 ফ্লোরে মালিক কত থেকে টাকা আসছে দেখুন আর টাকা বাঁচাবার জন্য বিজেপিতে গিয়েছে আপনি যার বিরুদ্ধে কিছু বলার নেই রাজীব ব্যানার্জির বিরুদ্ধে কিছু বলার নেই আপনার কিছু বলার নেই রাজীব ব্যানার্জির বিরুদ্ধে কলকাতা যে পূর্ব মেয়র ছিল আপনার বিধাননগরে সর্বসচ্ছী ও কি মাফিয়া নেই যার বিরুদ্ধে আপনার কিছু বলার নেই তো আপনি মাফিয়া লোক টিকিট দিয়েছেন আপনি ডেকেত লোক টিকিট দিয়েছেন আপনি লোহা মাফিয়া কো টিকিট দিয়েছেন আর মাঞ্জে দাঁড়িয়ে তৃণমূলের বিরুদ্ধে আঙ্গুল তুলছেন আপনি আর আপনি নিজে একটা মাফিয়া আপনি আপনার থেকে বড় মাফিয়া ভারতবর্ষে কে আছে যে মার্ডার কেসে আপনি জেল গিয়েছেন আপনার থেকে বড় মাফিয়া ভারতবর্ষে কে আছে কি আপনি কি দেখতে পশ্চিম বেঙ্গলের মানুষ দেখছে সামনে আসতে দিন পশ্চিম বেঙ্গলের মানুষ জবাব দেবে আর সোনার বাংলার কথা আপনি বলছেন ই তো আমরা বলে আসছে আমরা বামফ্রন্টে 34 সালে শাসনের বিরুদ্ধে যে লড়াই করতাম ও সময় আমরা বলছিল আপনারা তৃণমূল কংগ্রেস কো কমদতে লেকে আসুন আমরা সোনার বাংলা করে দেখিয়ে দেব 2011 থেকে 2021 এই 10 বছর পশ্চিম বেঙ্গলের মুখ্যমন্ত্রী মমতা দি হওয়ার পর আজকে মমতা দি দেখিয়ে দিয়েছে সোনার বাংলা এই সোনার বাংলার মতলব আপনি জানেন আপনার এটো স্টেট আপনার মধ্যপ্রদেশ কতদিন আপনি রাজ করেছিল মাঝে কিছুদিনের জন্য কংগ্রেস আসেছে আপনি ইউপিতে রাজ করছেন আপনি কতদিন গুজরাটে রাজ করেছিল আপনি কতদিন রাজস্থানে রাজ করেছিল আপনি কতদিন আসামে রাজ করেছে 5 বছর বিভিন্ন স্টেটে আপনি রাজ করেছেন আপনার স্টেট থেকে দেখা যাবে 100 ডে মতে 80% পশ্চিম বেঙ্গল ভালো ই আপনাকে জানতে হবে ই আপনি কিছু জানি না বলে এরকম কথা বলছে পশ্চিম বেঙ্গলের মানুষ ভালো করে জানে আর আপ পুলিশ কো চমকাচ্ছে পুলিশ কো চমকাচ্ছে 2 তারিখ আসতে দিন আর তৃণমূলে কারিগর তার লিডার কো চমকাচ্ছে 2 তারিখ আসতে দিন রেজাল্ট আউট হতে দিন জেলে ঢুকাবো আপনার ক্ষমতা আছে জেলে ঢুকাবে আপনি মুগেরিলালে স্বপ্ন দেখে বসে আছেন অমিত শাহ পশ্চিম বেঙ্গলে ক্ষমতাতে আসছে জেলে আমরা ঢুকাবো 2 তারিখ আমার পরে আমরা ক্ষমতাতে আসছে 2 তারিখ জেলে যাবেন আপনি কি জেল ঢুকাবেন আপনারা আপ তৃতীয় জায়গাতে থাকবেন তৃতীয় পজিশনে থাকবেন তৃণমূল কংগ্রেস পশ্চিম বেঙ্গলে সরকার গঠন করবে আপনি যে ডায়লগ মারছেন না কি ভয় খাওয়াচ্ছেন আপনি তৃণমূলে কার্যকর্তাকে নেতৃত্বকে ভয় খাওয়াচ্ছেন আপনি চমকাচ্ছেন আমরা 34 সালে বামপন্থ শাসনকে দেখে আসছে তৃণমূলে কই কার্যকর্তা তৃণমূলে কই নেতৃত্ব আপনার চমক আপনি চমকাবেন তো কই ভয় খাবে না हम लोग हिम्मत का साथ पार्टी किया है बामफ्रंट का समय 34 साल का उस शासन था उसका विरुद्ध में हम लोग लड़के आया और आप आके यहाँ आके खड़ा हो के आपको खमदा भी आया नहीं आप यहाँ अरे खमदा का खाली स्वप्न देख रहा हूं और आपको खमदे ही मिला नहीं आप बोल रहे हैं तृणमूल का आदमी लोग को लॉकअप में ढुका देगा केस खिला देगा 2 तारीख के बाद उल्टा ना हो जाए आपका आदमी ना लॉकअप में जाए और आपका आदमी केस ना जाए केस ना खाए ये आप पहले देखिए पहले अपने गिरवान को जाखिए आप अब चमकाता है ये क्या डरने वाला है क्या हम लोग ममता जी का फोर्स है ममता जी का
नेतृत्व में हम लोग राजनीति कर रहा हूँ। 34 साल का वामफ्रंट को हटा के हम लोग कमदा में आया और आपका ये चमका चमकी में डरने वाला कोई तृणमूल कांग्रेस का कार्यकर्ता कोई तृणमूल कांग्रेस का नेतृत्व नहीं। अमित शाह जी आपको बड़ा अच्छा से जानना चाहिए, आप भी एक तो मफिया है और ये मफियागिरी यहाँ के मध्य दिखाइए। ये हरेन पांड्या मर्डर केस का आसामी है आप और आप आके यहाँ चमकाने के लिए है। तृणमूल कांग्रेस के कोई कार्यकर्ता ये सब बात सुन के चमकेगा नहीं। आप इस सीट हम लोग को मिला है, ये क्या पब्लिक को गुलाम बना रहा है? अब क्या अपना ऑक्सीजन दे रहा है क्या आप अपना कार्यकर्ता को? हमको लग रहा है आप ऑक्सीजन दे रहा है अपना कार्यकर्ता को। आपको मालूम नहीं अब तक का मतदान में 120 से ज्यादा सीट तृणमूल कांग्रेस जीत चुका है। काउंटिंग आने दीजिए तब मालूम होगा हम लोग 175 से 200 को ऊपर हम लोग जा रहा हूं। आपको कुछ नहीं मालूम है, आपको कुछ मीडिया मिला है, वो मीडिया आपको दिखा रहा हूं आप जीत रहा है। अरे बासाबासी राजनीति पश्चिम बंगाल में चलेगा नहीं। हम कुछ दिन पहले भी हम मीडिया में बोला था, आपका प्रेस मीट में बोला था, अब यहाँ बासाबासी को डिबेट करने मत था, ये आप ही को नुकसान होगा, आप ही को नुकसान होगा। तृणमूल बाजी बहुमत का साथ में कमोदा में रहेगा और आपको नुकसान होगा। आप पश्चिम बंगाल के बारे में आपको जानकारी नहीं है, पश्चिम बंगाल का इतिहास आप जानता नहीं है, पश्चिम बंगाल का संस्कृति भी आप जानता नहीं, इसलिए आप ये बात बोल रहा हूं। आप जो आपका जो कार्यकर्ता को जो उसकाने के लिए कार्यकर्ता को ऑक्सीजन देने के लिए जो बोल रहा ना 122 सीट मिल रहा हूं, तृणमूल कांग्रेस 120 सीट से ज्यादा जीत रहा है अच्छा से जानता है। दीदी बंगाल का संस्कृति नष्ट कर रहा है, कौन बोल रहा है? नंदा जी भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष, इसको बंगाल का संस्कृति के बारे में क्या मालूम है? इसका बेटी बंगाल में है क्या? इसका भाई बंगाल में है क्या? इसका माँ बाप बंगाल में है क्या? इसका कोई पूर्व पुरुष बंगाल में है क्या? जो बंगाल में रह रहा है वही है ना बंगाल का संस्कृति के बारे में मालूम है? इसको क्या मालूम है? जुम्मा जुम्मा 8 दिन में आया बीजेपी का गिफ्ट में, आरएसएस का गिफ्ट में, भारतवर्ष का बीजेपी पार्टी का वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बना है। इसका पहले आप नंदा जी का नाम कभी जिंदगी में सुना है? आप लोग बोलिए ना, हम तो इतना दिन का राजनीतिक में 34 साल का राजनीतिक में, ये 80 का बीजेपी जन्म होने के बाद 1980 में बीजेपी का जन्म हुआ था, आज तक नंदा के बारे में हम कभी जिंदगी में नहीं सुना। वो एक तो पार्टी का मेंबर था ना, पार्टी का सेक्रेटरी था ना, पाड़ा का एक तो कार्यकर्ता था। हर वो आके बोल रहा हूं बंगाल का संस्कृति दीदी नष्ट कर रहा है, इसका मतलब बंगाल का संस्कृति वो अच्छा जानता है। उसका बेटी यहाँ है, उसका बेटा यहाँ है, उसका बहू यहाँ है, उसका माँ यहाँ है, उसका बाप यहाँ है, कुछ नहीं है यहाँ। इलेक्शन में आया प्रचार करने के लिए और संस्कृति जान गया। ऐसे ऐसे बतौड़ा यहाँ मत करिए, आदमी लोग बुड़वक नहीं है, अच्छा से जानता है, पढ़ा लिखा आदमी है, जानकारी है। बंगाल में हम लोग रहता हूं, अरे आपका कोई हाथ यहाँ रहता है तो हम लोग को मालूम हो जाता है और हम लोग जानता है बंगाल का संस्कृति क्या है। जो बंगाल में रहने वाला हिंदीवासी, बंगाल में रहने वाला बंगलावासी, बंगाल में रहने वाला तमाम वासी जानता है बंगाल का संस्कृति क्या है। ये नंदा जी कुछ नहीं जानता, ना अमित शाह जानता है, बेकार ये सब डायलॉग आके वोट के समय वोट लेने के लिए बोलता है। जितना बोलेगा उतना वोट उसका खराब होते जा रहा है। खंडेश्वर का कैंडिडेट बोल रहा था विश्वनाथ परिहार के बारे में, 8 बार अनुरोध किया था बीजेपी में जाने के लिए। हम आपको एक बात बोल रहा हूं, अब मेरा बात को विश्वास करे ना करे, मेरा जो तजुर्बा है यही माल जीतने का बात, हारने का बात, जीतेगा तो नहीं हारने का बात आवाज तृणमूल कांग्रेस में आ रहा है। कलकत्ता गए तो नेदा से लिंग बना के रखा हुआ यही माल, अब बिना के देखिए 1 साल का अंदर 6 महीने का अंदर अगला दुर्गा पूजा पार हो गया कि पार हो गया कि नहीं देखिए। अब तृणमूल कांग्रेस का झंडा पकड़ के बोलेगा मम दादी जिंदाबाद, दीदी चढ़े कोई नहीं, दीदी हमार सब कुछ, ये तृणमूल कांग्रेस ज्वाइन करेगा बीजेपी। इसलिए बीजेपी का बहुत नेता उसके प्रचार में जाते नहीं है, उन लोगों को भी मालूम नहीं, ये माल पैसा बचाने के लिए आया है, केस बचाने के लिए आया है, जेल डूबने से बचने के लिए आया है,
आज नहीं तो कल भाग जाएगा, इसीलिए बीजेपी का कोई नेता दिल से वह प्रचार करने के लिए नहीं जा रहा है कोई विधानसभा में। हकीकत का बात है, बहुत नेता से हमारा बात होता है बीजेपी का, आप लोग भी देखिए कौन है तो बीजेपी का नेता वहां प्रचार करने के लिए किया। अगर आज मेरा प्रेस मीट में मेरा बात सुन गया, अपना नौकरी बचाने के चक्कर में कोई नेता कल अगर चेहरा दिखाने के लिए गया, वो अलग बात है। हम यहां बोला है बोल के इतना दिन में कौन है तो बीजेपी का नेता वहां गया, इसलिए वो क्या किया, कुलटी कुलटी में दो चार टनिया है उसका, आसनसोल रूरल में दो चार टनिया है, आसनसोल में दो चार टनिया है, ये सब टनिया को लेकर प्रचार कर रहा है कहां, पांडेश्वर में। उसका साथ अगर 30 आदमी चलता है 40 आदमी चलता है तो आप गिन लीजिए पीछे गाड़ी में कौन कौन बैठा हुआ, तो देखिएगा 40 में 30 तो आसनसोल का आदमी है। अगर वो सच्चा पार्टी में कार्यकर्ता बन के गया रहता तो वो उसको बोलना चाहिए था हमारा पांडेश्वर का बीजेपी का कार्यकर्ता मेरा के लिए काम करेगा, और विभिन्न जो विधानसभा में जो मेरा जो साथ रहता था हमको मानने वाला वो अपना एरिया में जो बीजेपी का कैंडिडेट है उसके लिए काम करो, मेरा पीछे मत घूरो, मेरे ही कभी बोलने का साहस है उसको, इसलिए आप सोच लीजिए। फिर ही आपको तृणमूल कांग्रेस में आने के लिए रास्ता बना रहा हूं, कलकत्ता का हमारा एक तो सीनियर नेता के जरिए अबार कॉन्टेक्ट कर रहा हूं। ये सब ड्रामा है, इस आदमी का कोई औकात है, कितना आदमी का पाव पकड़ेगा, कल ममता जी का पकड़ा था, आज अमित शाह का पकड़ रहा हूं, कल और किसी को और पकड़ेगा। इन लोगों तो पाव पकड़ने में आपको जो गिरगिट का जैसा रंग बदलने वाला आदमी लोग है, इन लोगों को कोई वैल्यू नहीं है, इसलिए वहां का जनता अच्छे से जानता है, इन लोगों को जिताना नहीं है, आपको हम लिख के दे रहा हूं, ये सब आदमी कभी जीतने वाला नहीं है। बंगाल का धरती में आके पश्चिम बंगाल का संस्कृति ना जान के जो बाहरी नेता यहां आके खड़ा होके ममता जी का विरुद्ध में बोलेगा, यहां का संस्कृति का विरुद्ध में बोलेगा, पश्चिम बंगाल का मानुष एक होके, पश्चिम बंगाल का जनता एक होके, पश्चिम बंगाल का वोटर एक होके तृणमूल कांग्रेस को साथ देगा, भारी बहुमत का साथ तृणमूल कांग्रेस जीत के आ रहा है, यही बात हम आपका आज मीडिया के थ्रू हम जानना चाहते हैं। माफिया है क्या कहना, माफिया नहीं रहता तो पीछे 50 गुंडा लेके काहे चलता, कुछ दिन पहले बीजेपी वाला के ऊपर कौन हमला किया, बीजेपी वाला के ऊपर गोली कौन चलवाया, तृणमूल में रह के यही तो माफियागिरी किया, आप ही तो कैमरा लेके उसका फोटो खींच रहा था, रोड के ऊपर रिवॉल्वर लेके खड़ा होता था, पहला माफिया लोग लोहा माफिया लोग बीजेपी का कार्यकर्ता लोग जो घेराव करने के लिए किया था उसको मारने के लिए आप ही लोग तो फोटो उठाया था, उसका नायक कौन था, उसका लीडरशिप कौन दिया, अपने आप में माफिया कौन बोलता था, वो अपने आप को माफिया बोलता था, कुछ दिन पहले एक तो वीडियो वायरल हुआ था मोबाइल में, देख रहा था फेसबुक में, उसमें वो क्या बोला, ए ज्यादा से कुछ बोलना शुरू करेगा तुम, ज्यादा बेसी बोलेगा तुमको उठा के हम लेके आएगा, तो इसका आप लोग सुना, एक बार आप लोग सुना ही चीज कि उठा के लेके आने वाला डायलॉग तो सुना होगा, उसका बाबा का कमंद आया उठा के लेके आए, कभी जिंदगी में तो मक्की मारा, तुम साला उठा के लेके आएगा, तुम्हारा कमदा है साला, टेलीफोन में चमका रहा है, तुम एमएलए था मेयर था, आज तेरा पीछे 10 तो सीए सब मिला है इसलिए चमका रहा हूं, एक सप्ताह बाद इलेक्शन पार होने दे उसके बाद तुम चमकाएगा तो तुम मर्द का बच्चा है, तो इसका मतलब हम लोग भी देखेगा, हम लोग भी आसनसोल में है, तुम भी आसनसोल में, इसका मतलब एक माफिया को आप लोगों ने मेयर बनाया, जिला प्रेसिडेंट बनाया और विधायक भी बनाया। सुनिए भाई आप बुरा के मत बोलिए, हम लोग जिस समय बना रहा था वो माफिया नहीं था, हम लोग बना रहा था वो फुटपाथ में था, हम लोग अच्छा है अच्छा इंसान है, ये आगे के लिए पार्टी का रास्ता अच्छा दिखाएगा, कमदा में बैठ के संगठन को मजबूत करेगा, साधारण जनगण के सुख दुख में साथ देगा, इसलिए हम लोग बनाया, बनाने के बाद हम लोग समझ गया ये आदमी देखे तो निकला, ये आदमी गुंडा का बात कर रहा हूं, ये आदमी कुछ दिन में सब नेता को ओवरटेक करने के लिए कोशिश कर रहा था, इस आदमी के मन में अहंकार आया, इसलिए तृणमूल कांग्रेस इसको आस्ते आस्ते साइड करना शुरू किया, आप लोगों को भी मालूम है मेरा एक नेतृत्व का मीटिंग में उसको एक दिन झाड़ भी पड़ा था, वो झाड़ का बात हुआ अपना पूर्ण शुरू कर दिया था, उसका दिमाग वो समझ गया और इस दल के अंदर में हमको रास्ता नहीं,
कुछ दिन बाद देखिए ना, उसको अपने लोकअप में जाने पड़ेगा। अच्छा दादा, 2 तारीख का फिर वो आना जा रहा है, तृणमूल आपको ले लेंगे? अरे वो क्या, बहुत आदमी आने के लिए लाइन लगाया है। कोई माफिया को पार्टी में जगह नहीं। 2 तारीख के बाद आप बोले कि पार्टी फिल्टर हो गया, कचरा लोग पार्टी से निकल गया, पार्टी फिल्टर हो गया, ममता दी पार्टी को फिल्टर किया, यही फिल्टर में पार्टी आगे बढ़ेगा। ममता दी इसको नेतृत्व दे रहा हूं। ममता के बाद आप देखिए फिर एरिया छोड़ के भागेगा। মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় এখনো বিভিন্ন মিটিং এ বলছেন যে এখন যাদের প্রার্থী করা হয়েছে তাদের মধ্যে বেশ কিছু মানুষ রয়েছে যারা আগামী দিনে দল ছেড়ে দিতে পারে, কি বলবেন? আমার যাবে